Hello students, good morning. Myself Neha, I am your English teacher. Students, ये आपकी इंग्लिश की बुक है. आपकी इंग्लिश की बुक का नाम है इंग्लिश प्राइमर. देखिए, ये आपकी इंग्लिश की बुक है इंग्लिश प्राइमर. आज हम इंग्लिश प्राइमर की बुक का चैप्टर 3 पढ़ेंगे. चलिए स्टार्ट करते हैं. सभी अपनी इंग्लिश प्राइमर की बुक निकाल लेंगे. आपकी इंग्लिश की बुक का चैप्टर 3 है साउंड ऑफ वॉवल ए. वॉवल ए की साउंड. ओके, साउंड्स क्या होती हैं? आपकी साउंड्स कितनी होती हैं बेटा? साउंड्स होती हैं हमारी 5. ए, ई, आई, ओ, यू. तो 5 साउंड्स होती हैं, जिसमें से आज हम पहली साउंड पढ़ेंगे, साउंड ऑफ वॉवल ए. पेज नंबर आपका 8 है. आपकी बुक का पेज नंबर 8, लेसन नंबर 3. चलिए स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट, लुक and read. L-O-O-K, look, and R-E-A-D, read. Look means देखना, read means पढ़ना. देखो और पढ़ो. फर्स्ट है R-A-T, rat. R-A-T, rat. Rat means चूहा. F-A-N, fan. Fan means पंखा. C-A-P, cap. Cap means टोपी. V-A-N, van. वैन, आपकी वैन है, गाड़ी है. CAT, कैट, बिल्ली. TAP, टैप, नल. BAT, बैट, बल्ला, जिससे आप खेलते हो बॉल के साथ. BALL, बॉल, गेंद. HAT, हैट, टोपी. ओके, ये मैंने आपको ऊपर पिक्चर वाले वर्ड्स रीड करवाए हैं. एक बार मैं आपको दोबारा से रीड करवा रही हूँ. RAT, rat. FAN, fan. RAT, rat. Rat means चूहा. FAN, fan. Fan means पंखा. CAP, cap, टोपी. VAN, van. van. CAT, cat, बिल्ली. TAP, tap, नल, जिसमें से पानी आता है. BAT, बैट, बल्ला. BALL, बॉल, गेंद. HAT, हैट, टोपी, जिसे सर पे लगाते हैं. कैप भी और हैट. ओके, दोनों को हम सर पे लगाते हैं. ओके, चलिए अब नीचे चलते हैं. नीचे हमारा है फोनिक ड्रिल. फोनिक ड्रिल, वर्ड्स ऑफ साउंड ए. आपको साउंड ए की फोनिक ड्रिल दे रखी है. चलिए रीड करते हैं. फर्स्ट, BAT, बैट. CAT, कैट. HAT, हैट. RAT, रैट. PAY, पे. MAY, में. SAY, से. RAY, रे. मैंने आपको 2 लाइन्स पढ़ाई हैं. मैं आपको एक बार रिपीट कर रही हूँ. BAT, बैट. CAT, कैट. HAT, हैट. RAT, रैट. आप इसे ऐसे पढ़ेंगे, बैट, कैट, हैट, रैट. पहले आप स्पेलिंग से पढ़िए. जब आपको उनकी स्पेलिंग्स लर्न हो जाएंगी तो आप उनको देख के फटाफट पढ़ सकते हैं. बैट, कैट, हैट, रैट. ओके, नेक्स्ट लाइन हमारी PAY, पे. MAY, में. SAY, से. RAY, रे. पे, में, से, रे. ओके, थर्ड लाइन WALL, वॉल. ये वॉल है, W से वा बनता है, वॉल. और बेटा ऊपर देखिए, ये बॉल है, BALL, बॉल. ओके, आपको दोनों में डिफरेंस पता होना चाहिए. इसमें आपकी आवाज आ रही है बा, और ये आपकी आवाज निकालता है वा. ओके, वॉल. वॉल मीन्स क्या होता है? दीवार. और बॉल मीन्स क्या होता है? गेंद. वॉल, बॉल. BALL, बॉल. TALL, टॉल. MALL, मॉल. वॉल, बॉल, टॉल, मॉल. ओके, नेक्स्ट लाइन HATE, हेट. HATE, हेट. RATE, रेट. DATE, डेट. GATE, गेट.
जी से कोई बच्चा जेट नहीं पढ़ेगा, जी की साउंड होती है ग, GATE गेट, ओके। HATE हेट, RATE रेट, DATE डेट, GATE गेट, हेट, रेट, डेट, गेट, ओके। लास्ट लाइन, सॉरी लास्ट नहीं है, सेकेंड लास्ट लाइन, TAIL टेल, टेल, JAIL जेल, MAIL मेल, FAIL फेल, ओके। TAIL टेल, JAIL जेल, MAIL मेल, FAIL फेल, टेल, जेल, मेल, फेल। And last line, FAME fame, sorry, FAME fame, NAME name, GAME game, CAME came, fame, name, game, came। ये सेकेंड लास्ट लाइन है आपकी, फेम, नेम, गेम, केम। नेक्स्ट, BAR के बार्क, PAR के पार्क, MAR के मार्क, DAR के डार्क, ओके। बार्क, पार्क, मार्क, डार्क। I repeat again, BAT bat, CAT cat, HAT hat, RAT rat, PAY पे, MAY में, SAY से, RAY रे, WALL wall, BALL ball, TALL tall, MALL mall, HATE hate, RATE rate, DATE date, GATE gate, TAIL tail, JAIL jail, MAIL mail, FAIL fail, okay। FAME fame, NAME name, GAME game, CAME game, BAR के बार्क, PAR के पार्क, MAR के मार्क, DAR के डार्क। जब आपको स्पेलिंग से वर्ड्स पढ़ने आ जाएंगे, उसके बाद आपको स्पेलिंग पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप सीधा बोलोगे बैट, कैट, हैट, रैट, पे, में, से, रे, वॉल, बॉल, टॉल, मॉल, हेट, रेट, डेट, गेट, टेल, जेल, मेल, फेल, फेम, नेम, गेम, केम, बार्क, पार्क, मार्क, डार्क, ओके। सभी बच्चे पेज नंबर 8 अपना रीड करेंगे, ओके। नेक्स्ट लाइव क्लास में मैं आपको रीडिंग करवाऊंगी, सभी बच्चों से रीडिंग करवाऊंगी इस चैप्टर की। सभी बच्चे रीड करके रखेंगे ताकि आप रीड करोगे तो जब मैं लाइव में आपको रीड कराऊंगी तो आप मेरे सामने रीड कर सको। जब तक आप घर में प्रैक्टिस नहीं करोगे आप रीडिंग नहीं कर पाओगे बेटा, इसलिए आपको रोज प्रैक्टिस करनी है रीडिंग की, ओके। थैंक यू।